यहाँ इस लड़की को तेज करंट लग रहा होता है। तभी यहाँ से गुजर रहा ये लड़का इसे करंट लगता दे जल्दी से इसके पास जाकर पैसे उठा लेता है और बोलता है, आज तो माला माल हो गया, और ये कौन सी मेरी रिश्तेदार लगती है जो इसे बचाऊं, और इसे बचाने की जगह पैसे लेकर चला जाता है। और उस लड़के के जाते ही ये लड़की अपने बैग से और पैसे निकालती है और फिर से करंट लगने का नाटक करने लगती है। तो इसे करंट लगते हुए एक और लड़का देखता है, तो ये लड़का आता है और ये भी नीचे बड़े पैसे उठा लेता है और बोलता है, इतने पैसे तो मुझे कभी नहीं मिले और इसे बचाकर मुझे क्या मिलेगा। और उस लड़के की तरह ही यह भी इसकी मदद करने की जगह पैसे लेकर चला जाता है। तो ये लड़की फिर अपने बैग से पैसे निकालती है और वही करंट लगने का नाटक करने लगती है। तो इसे तीसरा लड़का देखता है, तो ये भागता हुआ इसके पास आता है और इसे बचाने के लिए पास में पड़ी लकड़ी उठाकर इसे करंट से छुटवा देता है और यह इस लड़की की मदद कर देता है। और अब आगे देखने से पहले वीडियो पर एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। और जब यह तीनों इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं तो वहाँ का बॉस इन दोनों को जॉब नहीं देता, क्योंकि इस बॉस ने तीनों का लालच का टेस्ट लिया